नमस्कार। आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ कोकोनट मिल्क। इसके लिए मैंने यहाँ पे कच्ची नारियल गिरी को कद्दूकस करके रखा है। इसके बाद इसे मिक्सी के जार में डालें। थोड़ा सा पानी डाल के, पानी हम शुरू में कम ही रखेंगे क्योंकि कोकोनट थोड़ा हार्ड होता है, इसे ग्राइंड होने में थोड़ा टाइम लगता है। अब इसे ग्राइंड कर लो अच्छे। इसे खोल के देखें, साथ साथ हम इसके थोड़ा थोड़ा इसमें और पानी मिलाते रहेंगे। थोड़ा सा और पानी मिला के एक बार फिर से ग्राइंड करेंगे। अब ये अच्छे से ग्राइंड हो गया है। पहले एक बार चेक कर लें कि अच्छे से ग्राइंड हो जाए। उसके बाद आप इसे कोई भी पतला कपड़ा लेके, पतला कपड़ा लें, हमें मलमल का कपड़ा चाहिए। उसके बाद हम इसको इसमें डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके देखिए, थोड़े से नारियल में से ही बहुत सा दूध बन जाता है। देखिए, कोकोनट मिल्क हमारा बनके तैयार है। आप इस मिल्क को कई तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। चाहे तो आप इसके शेक बना के पी सकते हैं और इसे चाय में भी यूज़ किया जा सकता है। चाय बनाएं, बस इस मिल्क को हमने गर्म नहीं करना होता। चाय बना के सिंपल, जो आप चाय की पत्ती वाली चाय है, ऊपर से इसे डाल के चाय की तरह भी पी सकते हैं। इसके शेक्स भी बन सकते हैं। इसका हम दही भी जब बना सकते हैं, वो हम अगली वीडियो में बताएंगे कि कोकोनट मिल्क का दही कैसे बनाया जाता है।